सब्सक्राइब कीजिए डेली ट्रेंडिंग न्यूज चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले पाने के लिए। अगर हम 13 की रफ्तार से ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क करते रहते, ऑप्टिकल फाइबर लगाने का काम करते, तो शायद पीढ़ियां निकल जाती उस गति से ऑप्टिकल फाइबर हिंदुस्तान के गांवों में पहुंचाने के लिए। ये रफ्तार, ये गति, ये प्रगति, ये लक्ष्य, इस प्राप्ति के लिए हम आगे बढ़े हैं। भाइयों बहनों, देश की अपेक्षाएं बहुत है, देश की आवश्यकताएं बहुत है, देश की आवश्यकताएं बहुत है, और उसको पूरा करना सरकार हो, समाज हो, केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार, सबने मिलजुल करके प्रयास करना ये निरंतर आवश्यक होता है। देश की आवश्यकताएं बहुत है,